नमस्कार, मैं हूं दीपिका। आप देख रहे हैं वन इंडिया हिंदी यूट्यूब चैनल। आईपीएल टीम में सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेलने वाले युवराज सिंह न सिर्फ धाकड़ बल्लेबाज हैं बल्कि वे बेहद मजाकिया भी हैं। इस बात के उदाहरण वो धीरे धीरे देते रहते हैं। दरअसल हाल ही में युवराज सिंह ने एक सेल्फी पोस्ट की है अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर और इस सेल्फी के अंदर वेरी स्पेशल लक्ष्मण को खर्राटे लेते हुए दिखाया गया है। युवराज सिंह एक फ्लाइट में अपनी टीम के साथ सफर कर रहे थे। इस दौरान उनके साथ हैदराबाद के कोच वीवीएस लक्ष्मण भी मौजूद थे। उन्हें फ्लाइट में नींद आ गई और सोते हुए लक्ष्मण के खर्राटे लेने की युवराज सिंह ने फोटो खींच ली। युवराज सिंह ने लक्ष्मण की सीट के पास आकर सोते हुए लक्ष्मण के साथ सेल्फी ले ली। इस सेल्फी में न सिर्फ युवराज सिंह वीवीएस लक्ष्मण के साथ साथ टीम के गेंदबाजी कोच मुथैया मुरलीधरन भी मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं। युवराज ने इस तस्वीर को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर किया और साथ में लिखा, मैं और मुरली सर खर्राटों के वेरी स्पेशल सीन का मजा ले रहे हैं। आपको बता दें कि युवराज सिंह आईपीएल में काफी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। 6 मैच खेलकर उन्होंने 96 रन बना चुके हैं और 62 अब तक का उनका उच्चतम स्कोर रहा है। वहीं उनकी टीम सनराइजर्स हैदराबाद की बात करें तो वो 6 में से 4 मैच जीतकर अंक तालिका में तीसरे स्थान पर बनी हुई है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश, दुनिया और राजनीति की अधिक खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए वन इंडिया हिंदी यूट्यूब चैनल।